आज वर्षों बाद मैंने अपना पीसी चालू किया तो मैंने देखा कि क्या हुआ है इसको। मैंने इसलिए चालू नहीं किया कि ये खराब तो नहीं हो, मैंने इसलिए चालू किया क्योंकि मेरा की स्टोरेज फुल हो गई थी। उससे पहले यार चैनल को सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को लाइक कर दो प्लीज प्लीज। अब ये देखना ये था कि भाई अपना काम बनता है या नहीं बनता है। इसको डाला तभी विंडोज आ गया था। मैंने कहा थैंक गॉड। आप इसकी धूल मिट्टी से देख सकते हो ये कितना बार चालू किया है मैंने और फाइनली चालू हो ही गया था। ये चूहे ने काट दिए थे, कई सालों से कंप्यूटर अंदर पड़ा था। ये माउस के वायर भी मैंने अभी जॉइन करके हाथों हाथ चालू किया है। बस स्टोरेज फुल होने की वजह से मैंने इस पीसी को चालू किया। बाकी भाई कोई देखता ही नहीं, इसको कोई पूछता ही नहीं। सेटअप से देख सकते हो मैंने इमरजेंसी में यूज़ किया है, बाकी तो कोई यूज़ ही नहीं करता। और तभी मैं स्टोरेज करने लगता हूँ तभी मेरे को पता चलता है कि